بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد آج بإذن الله تعالى اس نشست میں ہمارے استاذ اور شیخ محدث مکہ کی شیخ وسیع العباس سے کچھ ہم سوال عرض کریں گے. سب سے پہلا سوال یہ ہے شیخ کہ اسماعیل بینک کے بارے میں صحیح موقف کیا ہے؟ کیا اسماعیل بینک سے علم لیا جا سکتا ہے حتیٰ کہ رقائق فقہ قصص سیرت کے باب بھی؟ کیا ہم ان سے علم لے سکتے ہیں یا نہیں؟ صحیح موقف کیا ہے شیخ آپ کا اس کے بارے میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. وبعد حقیقت یہ ہے کہ کچھ دنوں سے ہمارے خیال سے ایک مہینے سے زیادہ نہیں ہوا ہوگا کسی نے بہت پہلے مجھ سے پوچھا تھا اسماعیل بینک ایک صاحب ہیں جن کو مفتی بھی کہا جاتا ہے ان کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے. میں نے کہا پہلی مرتبہ میں یہ نام سن رہا ہوں. پھر اس کے بعد دوسرے کسی نے پوچھا کہ آدمی ایسے ہیں جو لوگ ان کو عمومی جلسوں میں بلاتے ہیں اپنے اہل حدیث لوگ بھی ان کو بلاتے ہیں تو وہ آدمی کیا اس لائق ہیں کہ ان سے علم لیا جائے. تو میں نے اسی وقت یہ بات کہی تھی کہ بھائی ہمیں ان کے بارے میں علم نہیں لیکن کوئی بھی شخص جس کے عقیدے کے بارے میں منہج کے بارے میں معلوم نہ ہو اس سے علم نہیں لینا چاہیے اور نہ ہی اس کو اہل حدیثوں کی مجلس یا اہل حدیثوں کے کانفرنس میں بلانا چاہیے کیونکہ یہ آدمی بعد میں نقصان دہ ہو سکتا ہے اپنے عقیدے کا غلط عقیدے کا تاثر یا غلط منہج کی تاثیر اپنے ماننے والوں پر یا اپنے پیچھے چلنے والوں پر ڈالے گا اس کا نقصان ہوگا. ہمارا یہی کہنا ہے کہ کوئی بھی شخص دنیا میں جو اپنا منحص ظاہر نہ کرتا ہو اپنے کو گول مول بات کر کے مسلمان کہتا ہو یا ابھی جو سننے میں آئی ان کی بات وہ کہتے ہیں کہ میں پرانے علماء یا پرانے اثر پرانے مسلمانوں کے طریقے پر ہوں یہ سب باتیں واضح نہیں ہیں. اس وجہ سے ایسے آدمی سے چاہے وہ اسماعیل منک ہو یا کوئی بھی ہوں ان سے علم نہیں لینا چاہیے. میں نے اس وقت ہی جواب دیا تھا. بعد میں جو چیزیں ظاہر ہوئیں جب لوگوں نے اس کے بارے مزید پوچھنا شروع کیا تو ہمارے آپ ہی نے آپ جیسے ہمارے عزیز ذوالفقار اور عمر بھائی نے کچھ معلومات دی تو الحمدللہ اس معلومات کی روشنی میں خود ان کی زبان سے جو بات میں نے سنی گول مول باتیں کر رہے ہیں کہ اپنے کو کوئی کسی مسلک کو برا نہیں کہنا چاہیے ہر ایک کے ساتھ تعاون ہونا چاہیے اور پھر چلتے چلتے مفتی ملک صاحب نے کسی اور پر اٹیک نہیں کیا صرف اہل حدیثوں پر اور ہندوستان کے اہل حدیثوں پر اٹیک کیا اور کہا کہ دیکھیے یہ لوگ ایسے ہیں کہ ایک دوسرے کو غلط کہتے ہیں ایک دوسرے سے دور رہتے ہیں اس وجہ سے ان کے پیچھے لوگ نہیں رہتے ہیں جماعت تبلیغ کے لوگ بہت آگے پوری دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں. اس سے میں نے اخذ کیا کہ یہ آدمی یقیناً دیوبندی اور ہر دیوبندی کسی وقت بھی وہ جماعت تبلیغی ہو سکتا ہے. جماعت تبلیغی کے ساتھ جو کچھ ہمارا تجربہ ہے غلط عقیدے ان کے ہوتے ہیں وہ خود حنفی مسلک کے ہوتے ہیں اشعری عقیدے کے ہوتے ہیں سلوک اور تزکیہ میں کسی کے ساتھ بیعت بھی کرتے ہیں بدعت جو چیز بدعت ہے بیعت کو بدعت کہا جائے گا اس میں کوئی شک نہیں. اس وجہ سے میرا تاثر ان کی بات سن کر کے کسی کی بات سن کر کے نہیں بلکہ اسماعیل منک کی بات سن کر کے میرا تاثر یہ ہوا کہ وہ شخص پکا دیوبندی حنفی اور اہل حدیثوں کا مخالف آدمی ہے کیونکہ اور کسی پر اس نے حملہ نہیں کیا خود ان کی بات سن کر کے جو معلوم ہوا صرف اہل حدیثوں کو انہوں نے برا کہا یا یہ کہا کہ یہ لوگ لڑتے رہتے ہیں اور یہ لوگ ہر ایک سے دور رہتے ہیں اور اسی وجہ سے لوگ ان سے دور رہتے ہیں. اس کا معنی ہے کہ ان کے دل میں اہل حدیثوں کے خلاف بہت کچھ قد ہے. اب میں اس موڑ پر یہ کہنا چاہوں گا کہ اسماعیل منک صاحب کو اہل حدیث جلسوں میں بلانے سے اپنے نوجوان بہت کچھ گمراہ ہو سکتے ہیں. شیخ دوسرا سوال یہ ہے کہ کیا آپ نے اسماعیل منک کو سیکھا تھا یا نہیں؟ پہلے سوالات میں کسی نے پوچھا تھا تو مجھے ان کے بارے میں کچھ معلوم نہیں تھا لیکن میں نے ایک عام بات کہی تھی کہ جو آدمی جس اپنا منہج نہ ظاہر کر رہا ہو یا اپنا عقیدہ نہ ظاہر کر رہا ہو ایسے لوگ خسی ہوتے ہیں. اور میں کہوں گا یہ خسی کا معنی یہ کہ عقیدے میں غیرت نہیں رہ جاتی ہے بلکہ میں نے اس مجلس میں جس نے کسی نے پوچھا تھا مثال بھی دی تھی کہ بہت سے لوگ ایسے ہیں
जो अपने को जमात इस्लामी से मुतालिक इख्वान अल मुस्लिमीन से मुतालिक करके, और वो किसी को कहते हैं किसी के अकीदे को गलत ना कहो, यहाँ तक कि शिया से भी तालमेल रख करके और उनसे खास मोहब्बत रख करके मुवाहिद हुकूमत के खिलाफ का बहुत कुछ बातें कहते रहते हैं सऊदी अरब वगैरह के, तो मैं ये कहूँगा कि ये लोग अकीदे में खसी होते हैं। खसी का लफ्ज इस्तेमाल किया है मैंने कई बार, बहरहाल इसमें भी इस्तेमाल हमने इसी माने में किया, खसूसी तौर पर उनको हमने खसी नहीं कहा था। अगर वो भी इसी तरह हैं जो अकीदा जाहिर नहीं करते, या जैसा कि उनकी बात मैंने सुनी, तो उन पर भी ये चीज़ मुंतबिक हो सकती है कि वो अकीदा जाहिर नहीं करते, बल्कि अकीदा अब जाहिर हो गया हमारे नज़दीक, उनको छिप के नहीं रहना चाहिए। वाज़ह है, लोग जो है समझ जाते हैं कि आपका अंदाज़े कदम किधर किस तरफ जा रहा है। जी शेख, अबू तलहा दहाक के बारे में आपकी क्या राय है? क्या उस शख्स ने आप पर झूठ बोला था और क्या वो झूठा है? अबू तलहा दहाक के बारे में मैं ये नहीं कह सकता कि झूठ बोला, लेकिन जब ये मालूम हुआ कि मैंने उनको डायरेक्ट खसी कहा है तब मुझे बुरा लगा था। मैंने कहा कि जिसने भी कहा हो ये चीज़ सही नहीं, मैंने डायरेक्ट मुफ्ती या इस्माइल मलक को हमने नहीं कहा है। अगर मैंने गलत कहा तो अबू तलहा दहाक से मैं माफ़ी चाहता हूँ, या कोई भी गलत बात कह करके मैं उससे किसी की ज़ात पर अगर कोई हमला आ रहा हो मेरी तरफ से तो मैं उससे माफ़ी चाहता हूँ। लेकिन मैंने अपने तौर पर यह बात नहीं कही है कि मुफ्ती मनक खसी हैं। खसी और हिजड़ा हर एक उनको कहा है जो अकीदे में साबित नहीं होते हैं और हर अकीदे को सही कहते हैं। शेख, दूसरा सवाल ये है कि अहले हदीस और सलफ़ी का क्या मौक़िफ़ होना चाहिए ऐसे शख्स के बारे में जिसका मनहज वाज़ेह ना हो? क्या उनसे रकायक फ़िक्र सीरा कसस ऐसा इल्म, उनसे इन चीज़ों के बारे में उनसे इल्म लिया जा सकता है या नहीं? किसी ने मुझसे, या आपने सुना होगा शायद फैजान, या किसने मुझसे कुछ मालूम ली थी, तो मैंने बार बार ये बात कही कि ऐसे शख्स से रकायक वगैरह भी नहीं लेना चाहिए जिसका अकीदा सही ना हो, बार बार। लेकिन कोई अगर ये कहता है कि नहीं हम किताब सुन्नत पर अमल कर रहे हैं और उसका अमल भी उसकी तस्दीक कर रहा है तब तो ले सकते हैं, क्योंकि वो शख्स सही रकायक और सही चीज़ें पेश करेगा। लेकिन जो शख्स सही अकीदा नहीं रखता है तो फिर वो जा करके सिवाय तबलीगी निसाब के रकायक के और कुछ पेश नहीं कर सकता है। जी शेख, दूसरा सवाल ये है कि आपका मौक़िफ उन लोगों के बारे में क्या है जो कहते हैं कि लफ्ज़ अहल हदीस व सलफ़ी या अथरी ज़रूरी नहीं है क्योंकि ये कुरान और सुन्नत से साबित नहीं है? उन लोगों को पहले मैं ये कहूँगा कि आप कुरान सुन्नत को मानते हैं या नहीं मानते हैं। अगर मानते हैं तो कुरान ही से अल्हम्दुलिल्लाह प्यारे रसूल की मुत्तबे को असरी कहा जाएगा, प्यारे रसूल के मुत्तबे को मुत्तबे कहा जाएगा। अगर नहीं साबित है कोई लफ्ज़ तो तकलीद का लफ्ज़ नहीं साबित है, जिस माने में ये लोग इस्तेमाल करते हैं और तकलीद को वाजिब कहते हैं। लेकिन असरी और अहले हदीस कुरान को अल्लाह ताला ने फरमाया मन अस्तक बिन अल्लाह हदीस है, तो इसी माने में उलमा ने आज नहीं बल्कि मुहद्दिसीन ने, इबन ये लोग जाहिल हैं जो कहते हैं कि अहले हदीस का लफ्ज़ नया निकाला गया है, वो लोग बेचारे हदीस तो पढ़ते नहीं हैं, तबर्रुक के लिए शायद पढ़ते होंगे। देखें सबसे करीबी किताब तिर्मिज़ी की सुनन, उसमें साफ साफ लिखा है उन्होंने अहले हदीस का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। और जहाँ फ़िक़्ह का जिक्र करते हैं वहाँ इमाम अबू हनीफ़ा अहले कूफा के नाम से, या इमाम अबू हनीफ़ा या अहमद इसहाक़ वो हुआ कौल असहाबिना यानी अहले हदीस का जिक्र करते हैं। और आप जानते हैं कि अकीदा अहले हदीस एक किताब है वो शेख साबुनी की, जो चौथी सदी के तीसरी सदी के आखिर में थे और चौथी सदी के शुरू में उनका इंतकाल हुआ है। तो ये नया कोई लफ्ज़ नहीं है बल्कि अपनी अपने मनहज की एक ताबीर है। और जब कलाम पाक में अल्लाह ताला सबको मुसलमान कहा है तो फिर एक शख्स से हम पूछेंगे तुम कौन मुसलमान हो, राफिजी मुसलमान हो जो अबू बकर उमर और तमाम साहबा को काफिर कह रहे हैं, या तुम कादियानी मुसलमान हो जो नया नबी पैदा किया उन्होंने, क्या तुम हनफी हो शाफी हो हम्बली हो या फिर तीजानी हो, और बहुत सवाल आएंगे। तो जहाँ लोगों ने अपने अपने बोर्ड लगा लिए हैं उन्होंने अपने अइम्मा के अक़वाल से लेकर के सहाबा किराम ने खुद अहले हदीस अपने को कहा है उन सबको लेकर के उन्होंने अपना एक निशान और माबेल इम्तियाज़ बनाया है, और उसको इस्तेमाल करने में कोई बात नहीं और न कोई शर्म होनी चाहिए।
और इस किस्म की बातें उन लोगों की तरफ से आती हैं जो यकीनन हदीस और प्यारे रसूल की सुन्नत के दुश्मन होते हैं, खुल के कह देते हैं कि हमारे मजहब में ये हदीस नहीं ली गई है, हम इस हदीस को नहीं लेंगे। और वाकयाती तौर पर कितने ऐसे मसाइल हैं जो हदीस के खिलाफ, और कोई अगर उन पर अमल करता है तो उनको बुरा कहते हैं, उनको मस्जिदों से निकालते हैं, ये सब चीज़ें तो हैं। इस वजह से अगर कोई शख्स अपने को इस ज़माने में अगर सब मुसलमान कहे तो इसका मतलब है किताब सुन्नत पर अमल करें। किताब सुन्नत के आमिल के लिए सिर्फ यही लकब है, या तो अहले हदीस कहें या असरी प्यारे रसूल और सहाबा के आसार को ले रहे हैं, या सलफ़ी सलफ़ के माने प्यारे रसूल अपने को सलफ़कार सहाबा कराम हैं। ये सब अलकाब इस वक्त ज़रूरी हैं और इस नाम से बुलाना भी ज़रूरी, छिप करके नहीं, खुल करके कहना है कि भाई हम असल दीन जो है दीन खालिस किताबुल्लाह सुन्नत रसूलुल्लाह, जिस पर दीन मुकम्मल हुआ था, जिसकी खुशखबरी अल्लाह ताला फातिमा दी थी, उस दीन की तरफ हम बुला रहे हैं। जैसा कि अबू शामा वगैरह ने भी कहा कि तमाम मामलात को पहले मामलात पर लौटाओ, तो अब हम अपने को असरी कहें इंशाअल्लाह, या हदीस कहें या सलफ़ी कहें, ये सब माना है सही किताब सुन्नत पर अमल करने का जज्बा रखने वालों के लिए। शेख, आम मुसलमानों के लिए आपकी क्या, आप क्या नसीहत करेंगे कि वो किन अशख़ास से अपना इन हासिल करें और किन किन अशख़ास से जो है अपना इन लें? देखिए, हर कौम का एक मवहिल इम्तियाज होता है, कोई गैर मुस्लिम है तो अपने ही लोगों से वो इल्म लेता है, अपने ख़ास तौर पर जो उनके यहूदी है तो यहूदी पोप से पादरी से, या यही ईसाई है तो उन सब से लेता है। मुसलमानों में भी बहुत कुछ फ़िरके हो चुके हैं जिनके बारे में प्यारे रसूल ने खुद फरमा दिया है कि 73 फ़िरके होंगे जिसमें से जो जमात के साथ है और जमात सहाबा है वही असल नाजी फ़िरका है, वरना दूसरों के बारे में ख़तरा है कि वह जहन्नम में जा करके फिर जल भुन करके हो सकता है कुछ दिनों के बाद अल्लाह ताला अपनी रहमत से निकाल दे। लेकिन हमारा यही कहना है कि इन 73 फ़िरकों में से उसी फ़िरके के आलिम से इल्म लेना है जो अपने को किताब सुन्नत का आलिम या किताब सुन्नत के की दलीलों से लोगों को सिखाता है, इसके अलावा और किसी से इल्म लेना सही नहीं है। अगरचे लोग नरमी बरतते हैं और कहते हैं कि नहीं कोई हर्ज नहीं किसी से भी लो, कोई हर्ज नहीं, ये चीज़ यकीनन नुकसानदेह उम्मत के लिए है या खुसूसी तौर पर सलफ़ी कौम के लिए। जी शेख, आपकी नसीहत उन लोगों के लिए जो अपने आप को तो अहले हदीस तो कहते हैं और इस्माइल मैंक और इन जैसी शख्सियात जो उनके मनहज पर है रात और दिन उनका दिफा करते हैं, कोशिश करते हैं कि उनको सलफ़ी साबित करें, इनके लिए आपकी क्या नसीहत होगी? हमारा कहना यह है कि यकीनन जब मसला ज़ाहिर हो जाए किसी के बारे में वाज़ेह तौर पर तो फिर अल्लाह ताला की यहाँ ज़मान का भी हिसाब देना है, इसमें कोई शक नहीं। और ये ना सोचे आदमी कि हम जो कुछ बोल रहे हैं कि अपने हवाए नफ्स से उससे हम नजात पा जाएंगे, इस वजह से आदमी को बग़ैर तहकीक के कोई बात कहनी नहीं चाहिए। हम जो इस तहकीक पर पहुँचे हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो यही कहते हैं कि इस्माइल मैंक जो हैं वो सलफ़ी नहीं हैं। अब अगर कोई उनको सलफ़ी साबित करने की कोशिश कर रहा है तो यकीनन या तो जानबूझ करके धोखा दे रहा है लोगों को, अगर जानबूझ करके धोखा दे रहा है लोगों को तो यकीनन बहुत बड़े गुनाह का मुर्तकब हुआ, और अगर नादान है तो हम उसको नसीहत करते हैं कि उसके बाप की भी जो उनके बाप ने जो बात कही है उनके बारे में उसको पढ़ें, और फिर मुफ्ती साहब या इस्माइल मलिक साहब की खुद अकवाल पढ़ें जो कुछ कह रहे हैं वो। उनके कहने का खुलासा यह है कि हर एक के साथ रहो और अपने को अहले हदीसों की तरह ना करो, जैसा कि उनके कहने का मतलब, उनका ये लफ्ज नहीं है लेकिन बस अहले हदीसों की मिसाल दे करके उन्होंने लोगों को नफरत दिलाई अहले हदीसों से। इस तनाजुर में हम ये कहेंगे कि वो यकीनन सलफ़ी हरगिज़ नहीं है और ना वो हमारे ख्याल से सलफियों से मोहब्बत रखते हैं। अब हो सकता है कुछ दिनों के बाद खुल करके वो अपने को या तो सलफ़ी कहेंगे इन हंगामों के बाद, या फिर खुल करके जाहिर करेंगे कि मैं हनफी हूँ और जिस और हम यकीन रखते हैं कि वो हनफी हैं, हनफी के साथ अशरी अकीदा रखते हैं, ये यकीनी है, इसमें कोई शुबा नहीं है। शेख साहब, ये हाफिज़ुल्लाह आपसे ये सवाल करना था कि अबू उसामा अज़हबी ने इस्माइल मैंक का दिफा किया है, इस्माइल मैंक का दिफा, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? क्या उनका अबू उसामा के अकवाल बाज़ अकवाल को आपने पढ़ करके बताया जिसमें से ये भी था कि कहता है कि मैं जानता नहीं हूँ, हालांकि सुना है कि उनके साथ तीन यानी मुफ्ती मनक के साथ या इस्माइल मनक के साथ कई दिन तक रहा है। दूसरी बात यह है कि उसामा के ऊपर बड़ा ताज्जुब होता है
कि अगर नहीं जानता है तो तहकीक कर ले, और खुद कहता है कि आदमी को बगैर तहकीक के बात नहीं, हम लोग मुकल्लिद नहीं है, किसकी तकलीद कर रहा है वो, उनके अकवाल सुने और फिर उससे मुआज़ना करके फिर कहे कि ये किस मनहज के और किस अकीदे के आदमी है। सलफी हरगिज़ नहीं है वो, उनके अकवाल से, उनके अमाल से, उनकी सलात से, उनके सलात का फोटो देखो, यानी तमाम अहादीस जो पढ़ चुके हैं कुलिया शरिया में या कहीं भी अगर चकती नज़र जो पड़ती है इनकी दौरे हदीस में, उसमें भी देखा होगा कि किसी भी सही हदीस में नीचे हाथ माधरा नमाज में ये साबित नहीं है, लेकिन वो बांधते हैं। तो अब इन सब की रोशनी में अबू उसामा के ऊपर बहुत ताज्जुब होता है कि वो कैसे इस तरह की बात करते हैं। हम चाहते हैं कि अबू उसामा तहकीक करके बात करें, वरना अपनी बात को वापस ले, हमारा हक है उनके ऊपर, इस हक की बना पर हम उनसे तरफ कर रहे हैं। शेख, अभी जो नई बात इस्माइल बैंक के इदारे से आई है कि देवबंदियों की जो कमेटियाँ कायम हुई है जुनूब अफ्रीका के अंदर, साउथ अफ्रीका के अंदर, कि वहाँ उन्होंने शर्त यह लगाई थी कि तकलीद शख्सी, जो भी मुफ्ती फतवा देगा वो तकलीद शख्सी का कायल हो और मातुरीदी और अशरी हो। तो ये ऐलान किया जा रहा है कि मुफ्ती बैंक ने कहा इन शर्तों को कबूल नहीं किया, तो क्या इन शर्तों को ना कबूल होने की वजह से क्या ये कहा जा सकता है कि ये आदमी सलफी है, जैसे कि आपने उनके बयानात और वजाहत से जो है उनके तकाले मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि क्या आपने ये बात उनकी जबान से सुनी है कि उन्होंने इन शर्तों पर दस्तखत नहीं किया, आपने खुद सुनी है या किसी और से सुनी है? उनके इदारों ने ये बात ऐलान की है। नहीं, इदारे की बात हो सकता है वो खुद उनको ना मालूम हो और लोगों ने फैला दिया हो, हमारे ख्याल से ये कह ही नहीं सकते हैं इस तरह की बात, और अपने ग्रुप से निकल ही नहीं सकते हैं। और अगर खुदा नखास्ता ना भी किए हों दस्तखत तो कोई और वजह हो सकती है, हो सकता है सोचते हों कि नहीं यकीनन ये सब शर्त नहीं होनी चाहिए, लेकिन हम चाहेंगे इसके बाद कि वो खुल करके ऐलान करें जो, और खुद हम तमाम उलमा दुनिया को ये मुखातब करके कहने का हकदार हक रखते हैं कि क्या आप लोग ये समझते हैं कि तकलीद शख्सी या इमाम बनीफा रहमतुल्लाह अलैह की हम तकलीद कर रहे हैं? नहीं कर रहे हैं, यकीनन मुकल्लिद या मुत्तबे हम हैं उनके, उन्होंने जो कहा है अकीदा उनका, सलफ का अकीदा। इमाम अबू हनीफा कहते हैं कि जो शख्स कहे कि अल्लाह ताला अर्श पर नहीं वो काफिर है, तो ये लोग मुकल्लिद नहीं हुए उनके, गलत कह रहे हैं। अगर इमाम साहब के मुकल्लिद असली हैं तो इमाम साहब के अकीदे पर अमल करें, इमाम साहब की ताकीद पर कि हमारी बात अगर रसूल के कौल हदीस के खिलाफ पड़े तो छोड़ दो। तो फिर हम ये चाहेंगे कि अगर वाकई आपके दिल में मोहब्बत है रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और खालिस दीन से, तो उसकी रोशनी में आप खुल करके ये ऐलान करें कि इस किस्म की शर्त सही नहीं है, हमने इस वजह से इस पर दस्तखत नहीं किए। तो हम आपके लिए दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला आपको आइंदा खालिस सलफियत की तरफ कदम उठाने की तौफीक दे। और ये आखिरी बात शेख साहब आपसे ये पूछनी है कि ये जो बात उनके इदारे की तरफ से भी कही गई है कि उनके वालिद साहब ने उनके बारे में जो राय का, जो अपनी राय का इजहार किया है कि वो पक्के किस्म के दियोबंदी है, वो बेशती जेवर भी पराते हैं, उन्होंने बड़े बड़े अकाबरीन दियोबंद महमूद हसन गंगोई साहब जैसे और मसीहुल्लाह खान जैसे साहब की उन्होंने खिदमतें वगैरह की जब भी आते हैं, तो ये तावील की जाती है कि उनकी बात, उनके वालिद साहब की बहुत उम्र बड़ी है 80 साल के ऊपर, तो इनकी बात का एतबार नहीं किया जा सकता, तो क्या ये बात सही है शेख, इस तरह की बातें हो सकती है? ये बात जो उन्होंने कही है मुझे बड़ा ताज्जुब हुआ, आप जो कह रहे हैं मैंने भी उनकी बात सुनी, उनके वालिद की बात शुरू से आखिर तक सुनी, लेकिन इस्माइल मैंग की बात नहीं बल्कि उनका लिखा हुआ कुछ इस तरह का आया है कि हमारे वालिद की उम्र, बड़े ताज्जुब की बात है, वालिद को गोया वो इस लायक बना दिया कि वो बेअकल है जो चाहे कहें। ये मुफ्ती इस्माइल मैंग साहब ने गोया अपने बाप को कहा कि उनकी उम्र बड़ी हो गई है, उनकी बात नहीं मानी जाएगी, यानी क्या वाकई आपके वालिद ने आपके बारे में गलत कही और इतनी मुद्दत में आपको नहीं पहचाना उन्होंने? ये चीज जरा सी खटकती है। अगर वाकई ऐसी बात है तो वालिद साहब को भी समझाएं अल्हम्दुलिल्लाह कि हम जिस अकीदे और मनहज को हम इख्तियार कर रहे हैं, आप भी उसको इख्तियार किए, यानी सलफी मनहज खुल करके, जिसके बारे में आपके वाले से पूछा गया कि क्या वो सलफी हो गए हैं, तो आपने पूरे तौर पर इनकार किया वो आपके वालिद ने, और पूरी दलीलें दी कि नहीं वो सलफी हो ही नहीं सकते हैं, उनकी तमाम पढ़ाई और अब भी जो कुछ कर रहे हैं वो हनफियत की खिदमत कर रहे हैं, इस वजह से वो सलफी नहीं हो सकते। अब अगर किसी ने आपकी तरफ से लिख दिया या आप ही ने लिखा कि हमारे वालिद की अकल जो है इतनी कमजोर हो गई कि वो पागल की तरह बक रहे हैं,
तो फिर हम आपको नसीहत करेंगे कि वाले साहब को इस तरह की बातें ना बोलने दीजिए। पुराने जमाने में मुहद्दिसीन के लड़के मुहद्दिसीन को बंद कर देते थे कि उनकी हदीस खराब ना होने पाए। तो बहरहाल ये तो बातें हैं, हम ये कहना चाहते हैं कि आपने कहा कि हमारे वालिद की उम्र सही नहीं है, क्या नाम है, बहुत बूढ़े हो गए, बहुत 80 साल से ज्यादा, और वो भी अकली की बातें कर रहे हैं, तो इसका मतलब है कि आप कह रहे हैं कि हम सलफी हैं। आपके वाले ने कहा सलफी नहीं है, तो हम ये आपसे चाहेंगे कि खुल करके आप ऐलान कीजिए कि मैं सलफी हूँ, क्योंकि ये बहुत बड़ा तमगा है अल्लाह ताला की खुशनुदी का इंशाअल्लाह कि इंसान ये कह दे मन अहसन قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين। मुस्लिमीन का माना मुस्लिम अव्वल किताब व सुन्नत पर आमिल। शुक्रिया आप लोगों का कि आपने कुछ मालूमात को जो इस वक्त गुंजरक हो चुकी थी कई लोगों की जबानों में, उसकी सफाई के लिए आप हमारे पास आए और हमसे जो कुछ हो सका हमने ये बात कही। और मैं पूरे वसूख के साथ कहता हूँ कि ये इंशाल्लाह मैंने जो कुछ कहा है वो सही कहा है इंशाल्लाह, पूरे विश्वास के साथ हम तखमीना या अंदाज या इस तरह इत्तेहाम के साथ कोई बात नहीं कहना चाहते। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।